तीन इतने फेमस यूट्यूबर जिन्हें एक टाइम पर ऑडियंस ने स्कैमर मान लिया था, लेकिन वो थे नहीं स्कैमर। तो पहला है सात्विक। इसे तो इसलिए स्कैमर मान लिया था कि इसने कुछ महीने पहले एक बच्चे के 1000 रुपए स्कैम कर लिए थे चैनल प्रमोशन के नाम पर, जो कि जिंदा सफेद झूठ था, क्योंकि उस बच्चे से ये बुलवाया गया था टॉफी ऑफी का लालच देकर। और दूसरा है रियोट FF। इसने तो अपने दोस्त राज की ही गोल्डन सीजन 3 वाली आईडी स्कैम कर ली थी, लेकिन जब रियोट FF ने इसके ऊपर वीडियो बनाई तब ऑडियंस को पता चला कि वो तो साला झूठ बोल रहा था। और तीसरा है काल वाइटी। इसे तो ऑडियंस सबसे बड़ा स्कैमर मानती है, क्योंकि इसने अपने दोस्त के इलाज के लिए डोनेशन मांगा और वो डोनेशन का रुपया स्कैम कर लिया। लेकिन सच्चाई क्या है वो इसके चैनल पर ये वाली वीडियो देखकर पता